इसमें हम अभी इसका बढ़ा देते हैं आवाज़। अभी बढ़ाने जा रहे हैं दोस्तों हम इसका आवाज़, लेकिन उससे पहले एक राइड हो जाती है। देखते हैं, मैं मरूंगा या जीतूंगा। वैसे हम तो मर्द हैं, मर्द को दर्द नहीं होता, लेकिन पिराता है यार। अबे जल्दी चालू होना बे। अबे यार जल्दी चालू होना यार, होना बे। हैंग मार रहा है साले। दोस्तों आवाज़ बढ़ा दिया जाए, बढ़ा दिया जाए। ओके या तो मैं दोस्तों ये मैं इसको 6 मिनट के आसपास बनाने वाला हूँ, जिसके अंदर मैं आपको 4 स्टंट दिखाऊंगा। तो दोस्तों पहला स्टंट दोस्तों अब होगा, दूसरा स्टंट ओ भाई बच गया। दोस्तों अब देखते हैं हमारा तीसरा स्टंट। अबे अंधा है क्या बे, अंधा है क्या?
आज देखते हैं दोस्तों हमारा तीसरा स्टंट, जो कि 190 के बाद हम करने ही वाले हैं। ओ 200 पहुंच गए यार। ओहो यार, तो अभी हमारे एक्सीडेंट हो गया, इसलिए हम चलो इसको 7 मिनट के आसपास बना देते हैं। 7। चलो दोस्तों 100 के बाद ही करेंगे। ये बच गया तीसरा। अब चौथा स्टंट। ये दोस्तों अब हम लोग जंप करने वाले हैं। गाड़ी ठोकेंगे, अब एक्सीडेंट करवाएंगे नहीं, जंप करवा देते हैं। या भाई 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 भाई, भाई। चलो दोस्तों अब आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। अभी मेरा 1000 भी नहीं हुआ है दोस्तों। अभी हमको बहुत ही पूरा करना है, धीरे धीरे हम फेमस हो जाएंगे। तो दोस्तों अभी हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है दोस्तों, हमें सपोर्ट करो, बस आपके लिए इतना ही।